जोहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया गला 25 तारीख दिन बरगढ़ जिला बरहागुड़ा छक ठाने केतनी केते परिमाण कफ सिरप जबत करिए टाउन थाना पुलिस। इ कफ सिरप किंगपिन के गिरफ्त करवा संगे इतार मुख्य जे कि जड़े महिला तांको गिरफ्त करिए पुलिस। चारटा अभियुक्त को गिरफ्त करिए समान हेले शामीम बेगम, सरोज पई, राधागंधा पोसागर, अवधेश त्रिपाठी को गिरफ्त करिछि। एमागनु 1920 कफ सिरप बोतल, 4टा मोबाइल तार संगे जोड़े 2 चकिया गाड़ी भी जबत करिछि। अभियुक्त मान को कोर्ट चालान कराई। सामाजिक सम्मेलन करी एटीपीओ दीपक कुमार गोसायत ये सूचना देइछन। इनफॉरमेशन मिलता बाहर बहुत परिमाण कफ सिरप टाउन भितर आसूसी जोटा कि निशा भाव में व्यवहार करासी निशा भाव में व्यवहार करें। आम गोटे टीम पठेलु तो ये आमको 4 जन 2टा गाड़ी आमको मिलता। 2टा गाड़ी 4 जन लोग थे। 2टा गाड़ी माल भी था। तो 1920 पीस कफ सिरप टैबलेट और 3टा मोबाइल फोन 2टा कार।